कफ सिरप में मरने वालों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। मध्य प्रदेश में अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। सिर्फ छिंदवाड़ा में ही 17 बच्चों की मौत हुई है। बैतूल में 2 और पांढुरना में 1 बच्चे की मौत के बाद हाहाकार मचा हुआ है। वहीं कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी श्रीसेन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर कांचीपुरम में कई खामियां मिली हैं। 44 पन्नों की रिपोर्ट में 39 गंभीर और 325 बड़ी खामियां निकली हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी किसी भी स्तर पर जीएमपी के सिद्धांतों का पालन नहीं कर रही थी। कफ सिरप मामले में मध्य प्रदेश में छापेमारी जारी है। कई दुकानों को अब तक सील किया गया है। वहीं राजस्थान में कफ सिरप पर कार्रवाई जारी है। राजस्थान में 4 बच्चों की मौत के बाद से दवा कंपनियों की जांच की जा रही है। केंद्र की टीम ने जयपुर के केसन्स फार्मा पर छापा मारा है। सरना डुंगल इंडस्ट्रियल एरिया स्थित केसन्स फार्मा फैक्ट्री में केंद्र सरकार की विशेष टीम ने औचक निरीक्षण किया, जहां से कुछ नमूने लिए गए, जिसे जांच के लिए भेज दिया गया है। और जिस तरीके से 4 बच्चों की मौत हुई थी कफ सिरप से, उसके बाद में ये टीम यहाँ पर जांच करने आई थी। हालांकि राजस्थान गवर्नमेंट ने पूरी तरीके से क्लीन चिट इन्हें दे दी है, लेकिन ये अब टीम यहाँ पर पहुँची है और टीम ने क्या जाँच की है ये सामने आएगा। लेकिन अभी फिलहाल जो टीम से हमने बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कुछ भी जो है। वहीं कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप को पंजाब में भी बैन किया गया है। पंजाब के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने आदेश जारी किया है। आदेश में कहा गया कि मध्य प्रदेश सरकार की ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी ने इस सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकॉल पाया है, इसलिए पंजाब में इस सिरप की बिक्री और इस्तेमाल पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाया जाता है।